नमस्कार दोस्तों। तो दोस्तों ये डोर सेट का स्मार्ट लॉक है, DG102 मॉडल है ये। यहाँ भी लिखा हुआ देख सकते हैं, इसके साइड में लिखा हुआ होता है यहाँ पे DG102 MGM, ये मॉडल नंबर है। तो चलिए इसको ओपन करके दिखाते हैं और इसको इंस्टॉल भी करके दिखाएंगे। तो दोस्तों ओपन करने के बाद ये आपको एक बुक मिल जाता है, इसमें यूज़र गाइडलाइन है और ये असेंबली गाइडलाइन है। और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं मैकेनिकल की है और 3 RFID कार्ड है। अब इसको देख लेते हैं। यहाँ पर ये मोटिस लॉक बॉडी है। इस मोटिस लॉक बॉडी में कोई अंतर नहीं है, पहले जो 102 मॉडल 103 में आता है सेम वैसा ही है। ये चौखट में लगाने के लिए है और ये 4 बैटरी है और ये हार्डवेयर है। अब इसका बैक पैनल और फ्रंट पैनल देख लेते हैं। तो ये है दोस्तों फ्रंट पैनल, कुछ इस तरह का लुक है, बहुत प्यारा लुक है इसका, देख सकते हैं आप। और ये है बैक पैनल, ये बैक पैनल का भी लुक बढ़िया है। यहाँ पे बैटरी लग जाती है, 4 बैटरी लग जाती है। तो चलिए ये हमारा ये लॉक का आइटम है सारा, ओके है। अब ये है हमारा दोस्तों दरवाज़ा। इस दरवाजे पे हम आज लगाएंगे ये लॉक इस दरवाजे पे लगाएंगे। तो चलिए लगा के दिखाते हैं कैसे इंस्टॉल करते हैं।